एक दिन तोता एक सूखे सहरा में आया जहां जमीन फट चुकी थी। पेड़ मुरझा गए थे और कोई पानी का निशान नहीं था, मगर उसके दिल में उम्मीद जिंदा थी। तोता हर दिन अपनी चोंच में थोड़ा थोड़ा पानी लाता और छोटी छोटी सब्जियों पर डालता। कुछ दिनों बाद वहां कुछ पौधे निकल आए। छोटी जानवरों का झुंड वहां आने लगा। रोज रोज की मेहनत ने तोता को थका दिया। अब वो अक्सर चुपचाप खुद से बात करता और सोचता, क्या उसकी कोशिश किसी काम की है। एक रात आंधी चली, जोर का तूफान आया। जितना भी तोता ने उगाया था सब मिट्टी में मिल गया। सुबह वो सब कुछ देखकर हिल गया। तोता उसी पेड़ के नीचे जा बैठा जहां सब कुछ शुरू हुआ था। मानसून उसकी आंखों से टपकने लगे, फिर भी किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया और तोता रोने लग गया।